महादेव से यही सीखा है मैंने कि मेहनत करो रुकना नहीं, और जिंदगी में हालात चाहे कैसे भी हो, भोले बाबा के सिवा किसी के आगे झुकना नहीं। जय श्री महाकाल। मेरे महादेव से यही सीखा है मैंने कि मेहनत करो रुकना नहीं, और जिंदगी में हालात चाहे कैसे भी हो, भोले बाबा के सिवा किसी के आगे झुकना नहीं। जय श्री महाकाल। मेरे महादेव से यही सीखा है मैंने कि मेहनत करो रुकना नहीं, और जिंदगी में हालात चाहे कैसे भी हो,